क्या आपको पता है कि हमिंग बर्ड्स दुनिया के सबसे छोटे बर्ड्स होते हैं, लेकिन ये अपने विंग्स इतनी तेजी से मूव करते हैं कि उन्हें फ्लाइंग ज्वेल्स भी कहा जाता है। ये एक सेकंड में 50 से 80 बार अपने पंख हिला सकते हैं और आगे पीछे साइड में या बिल्कुल हवा में भी रह सकते हैं, जस्ट लाइक हेलीकॉप्टर। प्लेटिपस एक ऐसा एनिमल है जो बर्ड्स, रेप्टाइल्स और मैमल की क्वालिटीज कंबाइन करता है। इसके पास डक जैसी चोंच, ऑटर जैसी बॉडी और उदबिलाव जैसी पूंछ होती है। और सबसे यूनिक बात, यह एक मैमल है जो अंडे देता है।